बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट भय देखाऊची बात्या नालगे नालगेर कराल छाया बर्तमान सुधा 80 ऊर्ध्व प्राण हरइथा बेले अनेक फसिछंती सेपटे बंगोपसागर रे पुणी एक लघुचाप नहीं सूचना पुणी नवेम्बर राज्य में हेब प्रबल वर्षा एने सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग उपकूल ओडिशा समेत दक्षिण ओडिशा रे 3 दिन प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना एपटे तांडव रचुछि बात्या नालगे हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुछंती आजिर ताजा खबर तेबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आजिर वीडियो रे आपण माने जानि परिबे ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करे सहित अलगा सांगो साथी मानकु शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतु बे सामुद्रिक बात्या नालगे फिलिपाइंस दक्षिण प्रांत रे तांडव रचिछि बन्या और भूस्खलन में अन्यून 31 जनकर मृत्यु होता बेले 9 जन एपर्यंत निखोज रही तेरे गतकाली सकाळु वर्षार प्रकोप बढ़ी बेले किसी स्थान में अति प्रबल वर्षा होता फल नदी में बढ़ी जलस्तर बढ़िया सहित लोक भयभीत करथिला तेरे बात्यार प्रकोप एवं टिके कमी बहु संख्यार लोके घरे फसी रही अधिकारी मैंने आदि सूचना देते तेरे गुरिल्ला योद्धांक द्वारा शासित 5 मुस्लिम स्वायत्त प्रांतर गृहमंत्री नगुइब सिन्हा रिम्बो मेगुई लांडा और प्रांतर 3 प्रमुख सहर प्राकृतिक विपर्यय गुरुतर प्रभावित होता कहते सब स्थान मानक अधिक संख्यक लोक बन्या भासी जाई मृत्यु मुखरे पड़ता सिन्हा रिम्बो कहते तेरे पानी छेड़ा पर वास्तविक क्षयक्षति आकलन कर सिन्हा रिम्बो कहते तेरे मेयर गवर्नर और विपर्यय प्रशमन अधिकारी सूत्रु आसुवा सूचना अनुसार 26 जन सर्वाधिक लोके भी पानी भितर बुड़ी रही जनापड़ी भूस्खलन और अन्य कारण प्राण हरता बेले सिन्हा रिम्बो सूचना देते तेरे वर्षा संपूर्ण छाड़ा पर आउ थे आकलन कर स्पष्ट रिपोर्ट प्रकाश पाइब से सूचना देते सेपटे राज्य में 31 रु कमिब शीत प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं किसी जिला को सतर्क सूचना जारी कर राज्य दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु और संभाव्य बात्या अपसरी जावापर गत किछि दिन हेब हल्का शीत आरंभ होइथिला तेबे एबे बंगोपसागर में दाना बांधुथिबा बात्या को नहीं चर्चा हेउछे सर्वनिम्न तापमात्रा 16 डिग्री सेल्सियस को खसी आसीचे आउ 2 दिन पारत आहुरी खसी जा नहीं पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछे तेबे आसंता 31 और नवेम्बर 1 तारिख रे पारद पुणी उपरमुआ हेब बंगोपसागर जलीय बाष्प राज्य को प्रवेश करिब फल आकाश मेघाच्छन्न रहिबा सह उपकूल और अभ्यंतरण ओडिशार केतेक स्थान में प्रबल मध्यम धरणर वर्षा बस कुहुड़ी माड़ी बसिब तेबे नवेम्बर 4 तारिख पुणी पारद 3 रु 4 डिग्री सेल्सियस तलक खसिब जदि लघुचापटी सक्रिय रहे तेबे आसंता सप्ताह पर्यंत पुणी राज्य में वर्षा लगी रहिब आउ सेपटे दक्षिण ओडिशा रे 3 दिन प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सतर्क सूचना जारी कर जाइछे कोरापुट कलाहांडी कंधमाल सुवर्णपुर एवं झारसुगुड़ा जिले में सर्वनिम्न तापमात्रा ह्रास पाउछे राति और सकाळ पहरु शीत अनुभूत होउछे तेबे गत 24 घंटे कोरापुट रे सर्वनिम्न तापमात्रा 11.5 डिग्री सेल्सियस को खसी आसीचे फल कोरापुट रे जाड़ अनुभूत होबार लागिछे आ एपटे आसंता काली ठारू ओडिशार एसबु जिले में बिजुली घड़घड़ी सह मध्यमरू प्रबल वर्षा बोली कहुचे विशेषकर मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम कंधमाल कलाहांडी नवरंगपुर जिलार किछि अंचल में वर्षार संभावना रही है।